तो कैसे हो भाइयों आप सब। सबसे पहले राम राम सभी ने। तो भाइयों आज हम जा रहे हैं चाणक्यपुरी, जहाँ पे नेहरू पार्क है। नेहरू पार्क में बहुत ही प्राचीन मंदिर है बटुक भैरव जी का। तो बटुक भैरव जी का मंदिर आज जा रहे हैं हम वहाँ पे। ये मंदिर ये लगा लो पांडवों ने इसकी स्थापना की थी, और ये मंदिर अप्रोक्सीमेटली 5,000-5,500 साल पुराना है। यहाँ पे जो आपको भैरव बाबा की मूर्ति के दर्शन होंगे, सिर्फ उनका मुख और दो बड़ी आंखें होगी, उनके दर्शन होंगे वहां पे। तो वहीं पे जा रहे हैं। तो आपको बटुक भैरव जी का मंदिर दिखाएंगे अभी। हम निकले हैं अभी अपने घर से फ्यूल जिम से, साथ में जय भाई है। और अभी हम दिल्ली कैंट किरबी प्लेस पहुंचे हैं। रेड लाइट पे खड़े हैं, दिखाने जय बोर्ड वो सामने। अभी दिल्ली कैंट में खड़े हैं, सीधा जाएंगे धोलकुआ की तरफ, फिर चाणक्यपुरी जाएंगे। आज भी राहुल भाई मिसिंग है, तो भाई भी पार्टी कर रहा है आज, तो वो भी नहीं आया। बाकी जल्दी हमारी टीम में आ जाएगा भाई दोबारा वापस। और एक और मेंबर कम बैक की तैयारी कर रहे हैं अभी, तो वो भी आएगा। तो अभी तो हम बटुक भैरव जी के यहाँ जा रहे हैं। तो मैं भी पहली बार जा रहा हूँ। प्राचीन मंदिर है काफी, जैसा मैंने देखा है अभी नेट पे। आप लोग देख सकते हो। ये मैं अब चैनल पे डाल दूंगा। करीब 5,500 साल पुराना मंदिर है। और ये लगा लो ये कनेक्टेड है, लिंक है। जो प्रगति मैदान है वहां पे पुराने किले के पीछे आप देखोगे तो भैरव जी के दो मंदिर हैं। एक किलकारी भैरव और एक दुधिया भैरव। सबको यही पता था कि भैरव जी पे शराब चढ़ती है। वहां पे पीछे दुधिया भैरव जी का भी मंदिर है, जो पांडवों की माता जी थी कुंती, उन्होंने उसकी स्थापना की थी। तो वहां पे दूध चढ़ता है भैरव जी पे। आपको उन मंदिर के भी दर्शन कराएंगे, ठीक है। तो बाकी आगे रास्ते दिखाते हैं। दिल्ली कैंट निकले, दिल्ली कैंट से धौलाकुआ, धौलाकुआ से चाणक्यपुरी जाएंगे। बाकी जैसे मिल लो जय भाई। अब नहीं होगा, फुटेज नहीं खाओगे। तो भाई कैसे हो आप सभी लोग। तो आज आ चुके हैं वापसी। एडिटिंग कर रहा था, देखो बर्ड्स लग रहे हैं। और भाई है राहुल भाई आज है नहीं, क्योंकि आज तो थोड़ा बिजी है, पार्टी नहीं कर रहा। साउंड ओके। अभी 2 मिनट बजा रहे हैं। तो भाइयों धौलाकुआ पहुंच गए हम। मोस्टली यही रूट रहता है हमारा भैरव जी के मंदिर जाने के लिए। पांडवों ने जब बनाए थे। तो ये लाइटिंग देखो कितनी शानदार चल रही है यहाँ पे, तिरंगे की लाइटिंग। भाई अब ज्यादा दूर नहीं रहा मंदिर, सिर्फ 5 किलोमीटर रह गया है, 9 मिनट का रास्ता। मतलब यार कमाल की बात नहीं है, इतने प्राचीन मंदिर हैं, इतने शक्तिशाली मंदिर हैं, और हमारे घर के नियर बाय होते हैं, हम लोगों को पता नहीं है। हमें क्या, बहुत लोगों को नहीं पता इन चीजों के बारे में। चलो इसी बहाने ये है कि हमारी भी नॉलेज गेन हो रही है, हम लोगों को भी नॉलेज दे रहे हैं चीजों की। आई थिंक 10th में था ना, तो भाई मैं मोती बाग आता था यहाँ पे स्कूल पढ़ने। बताओ। मेरे को जब भी नहीं पता, मतलब ये मान लो मैं साल 1.5 साल यहाँ पढ़ा हूँ। यार हमें हमारे इतिहास के बारे में तो पता होना चाहिए ना। इतिहास के बारे में पता होगा तभी तो कुछ आगे चल के बच्चों को भी बताएंगे चीजें। वो तो बात सही है। तो भाई जरूर जाओ, दर्शन करो हर जगह। देखो जब चीज है तो शक्ति भी है, तभी बने हुए हैं।
बाकी भाई जहाँ भी जा रही है धुरंधर कार की वजह से जा रहे हैं कि धुरंधर कार का चैनल बना था, भगवान का बुलावा आया तो भगवान ने हमें बोला आओ मंदिरों को एक्सप्लोर करो, लोगों को बताओ मंदिरों के बारे में, तो वही बता रहे हैं। तो एक अच्छा काम हो रहा है। तो भाई पहुंच गए हम नीति मार्ग पे, नीति मार्ग पकड़ रहे हैं। यहाँ से 3 मिनट का रास्ता है चाणक्यपुरी में, जो नेहरू प्लेस है वहाँ, नेहरू पार्क है, सॉरी नेहरू पार्क है वहाँ के लिए। तो हार्डली 3 मिनट में हम वहाँ पे पहुंच जाएंगे। रास्ता देखो कितना खाली है, 1.5 किलोमीटर 3 मिनट, यानी आधा किलोमीटर 1 मिनट में कवर हो रहा है, वो भी 50 की स्पीड पे। बस पहुंचने वाले हैं, चल के फिर आपको नेहरू पार्क और मंदिर के दर्शन कराते हैं, बटुक भैरव जी के। तो भाई नीति मार्ग थे, नीति मार्ग से अब सत्य मार्ग की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पे सत्य मार्ग, और अब आगे सत्य मार्ग के बाद आगे से लेफ्ट लेना है विनय मार्ग पे। विनय मार्ग पे होगा जहां तक मेरा आइडिया है नेहरू पार्क और बटुक भैरव जी का मंदिर। देखते हैं 230 मीटर बाद अभी विनय मार्ग पे जाएंगे। तो यह है कि इससे आप लोगों को भी आसानी रहेगी कि धौलाकुआं से आ रहे हो, मोती बाग क्रॉस करने का लेफ्ट लेना है, फिर आगे आगे नीति मार्ग पकड़ना है, फिर विनय मार्ग। ये अब हम चल दिए विनय मार्ग की तरफ, ये आ गया विनय मार्ग। बस इसी रोड पे है, आगे से 750 मीटर बाद लेफ्ट लेना है, वहीं पे है बटुक भैरव जी का मंदिर। और भाई 9 बजे तक खुलता है ये मंदिर, तो 9 बजे से पहले आओ। स्पेशल पूजा करनी है सैटरडे संडे को आ सकते हो, बाकी वीकडेज में आओगे तो आप आराम से पूजा कर सकते हो, कि वीकडेज में भीड़ थोड़ी कम होती है, वीकेंड्स पे ज्यादा रहती है। तो बस 450 मीटर रह गया, ले फ्रंट। ये रहा नेहरू पार्क का बोर्ड, ये रहा नेहरू पार्क। गाड़ी यहाँ से अंदर जाएगी। नेहरू पार्क आ गया। पार्किंग अंदर, हाँ है। बहुत बहुत बढ़िया काम हो गया। जय भैरव बाबा। भाई पार्किंग लगा रहे हैं धुरंधर कार की, जो वाकई में धुरंधर है। मतलब कौन सोच सकता है कि पार्क के अंदर मंदिर है, कोई नहीं सोचता। किसी को नहीं पता होगा पार्क में मंदिर है। पर धुरंधर कार की खोज एक और जगह लेके आई है आज हमें।